गांव के जंगल में एक शरारती बंदर रहता था। हर रोज वह पेड़ों से गिरते फल चुराता और गांव के बच्चों को डराता। एक दिन वह दादी के आंगन में आ गया। दादी ने मुस्कुराते हुए कहा, बंदर बेटा, अगर तुम मदद करोगे तो मैं तुम्हें मीठा केला दूंगी। बंदर हैरान हुआ, लेकिन उसने मदद करने का फैसला किया। उसने दादी के आंगन की सफाई की और सब फल जमा किए। दादी ने खुशी से उसे केला दिया। तब से वह बंदर और दादी अच्छे दोस्त बन गए।